बहुत सारे पेशेंट ओपीडी में मेरे पास ऐसे आते हैं जिनकी खांसी काफ़ी लंबे टाइम से चली आ रही होती है और उनके सारे टेस्ट नॉर्मल आते हैं, जैसे कि एक्सरे या अदर ब्लड टेस्ट। ऐसे पेशेंट्स कई बार एंटीबायोटिक का कोर्स ले लेते हैं, एंटी एलर्जिक्स ले लेते हैं, नेबुलाइजर थेरेपी भी ले लेते हैं या कभी कभी ओरल स्टेरॉइड्स भी वो लेते हैं, तब भी उनकी खांसी नहीं जाती है। ऐसे पेशेंट्स क्रॉनिक एसिडिटी के शिकार होते हैं। उनका खान पान, उनका लाइफस्टाइल ऐसा होता है जिसकी वजह से उनको क्रॉनिक एसिडिटी रहती है। ऐसे पेशेंट्स को हम सिंपल एंटासिड्स के माध्यम से उनकी खांसी को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको भी खांसी बहुत लंबे टाइम से परेशान कर रही है तो आप यशोदा हॉस्पिटल संजय नगर में आकर के मुझसे परामर्श कर सकते हैं।